हेलो फ्रेंड्स, फॉर्च्यून इन्फो सॉल्यूशन की ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में कुछ नए अपडेट्स के साथ हाजिर हुए हैं। और अपडेट है तमिलनाडु स्टेट से रिलेटेड। जी हाँ दोस्तों, तमिलनाडु जो कि एक ओपन स्टेट है, उसकी रजिस्ट्रेशन की डेट आ गई है, रजिस्ट्रेशन ओपन हो गई है और उसी से रिलेटेड आज का हमारा ये वीडियो रहेगा। साथ ही साथ ये भी डिस्कस करेंगे कि EWS एंड NMC बिल पे क्या कोर्ट केस हियरिंग की अपडेट्स आई है। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि क्या अपडेट्स हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो हमारे चैनल पर न्यू है, जो हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन बेल नोटिफिकेशन पे क्लिक कर दे, ताकि उनको ऐसे इंटरेस्टिंग अपडेट्स ऑन टाइम हमारे यूट्यूब चैनल के थ्रू मिलती रहे। तो चलिए आज का ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले तमिलनाडु स्टेट से की अपडेट देख लेते हैं। तमिलनाडु जो कि एक ओपन स्टेट है, तमिलनाडु विच इज एन ओपन स्टेट एंड रजिस्ट्रेशन फॉर तमिलनाडु हैज स्टार्टेड। दिस व्हाट यू कैन सी ऑन द स्क्रीन इज प्रॉस्पेक्टस ऑफ तमिलनाडु स्टेट फॉर नीट पीजी 2022 काउंसलिंग। दिस इज द ऑफिशियल प्रॉस्पेक्टस एंड दीज आर द वेबसाइट्स for Tamil Nadu state NEET PG counseling. So registration has started today only from around 12 o'clock in the afternoon, and last date for online application and registration is 26th of August 2022, 5 p.m. in the evening. Last date for taking the receipt of online application is 29th of August, 5 p.m. in the evening. Now the thing is, on the online application what you have submitted, filled and submitted, you have to send a copy of it to the Secretary Selection Committee, 162 Periyar EVR High Road, Kilpok, Chennai 600010. This is the address on which you have to send your online application that you have filled. Rest counseling dates and schedule will be notified later as the time progresses. So this is the official websites of Tamil Nadu State NEET PG 2022 counseling. You can check the rest of the details on this website. Security deposit for government medical colleges is 30,000 and government's quota in self-financing colleges is 1 lakh. This is the particulars what you are seeing on the screen. So I won't go into the entire details. Main sari details pe nahi jaunga, in kuch particular details pe dekhte hain. We'll see some of the particular details. 3000 is non-refundable amount for online application and registration for Tamil Nadu state. The amount you can pay through net banking, debit card, credit card, or you can send it through demand draft. You can send the payment through demand draft on the address. Demand draft in favor of Secretary Selection Committee, Director Medical Education, Chennai. So eligibility criteria: people who have done MBBS from Tamil Nadu state are eligible. Domicile students, students who are from the state of Tamil Nadu are eligible for government colleges as well as private colleges, and students from other states are eligible. Have done MBBS or from other states, or who are not domicile of that state, non-domicile students are also eligible only for private colleges in Tamil Nadu. Tamil Nadu state is an open state. Tamil Nadu is an open state. है, so वहाँ के domicile students, वहाँ के जो students वहाँ से MBBS किए हैं, ये students government as well as private colleges के लिए eligible हैं. और जो students बाहर से, जो अदर स्टेट के स्टूडेंट्स हैं या जिन्होंने MBBS बाहर से किया है, वो प्राइवेट कॉलेजेस के लिए एलिजिबल है. ओपन स्टेट है तो सब कोई अप्लाई कर सकता है. गवर्नमेंट के लिए वहाँ के डोमिसाइल स्टूडेंट्स, गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए वहाँ के डोमिसाइल स्टूडेंट्स, या फिर
जो वहाँ के लोकल स्टूडेंट्स हैं या जिन्होंने एमबीबीएस वहाँ से की है वो अप्लाई कर सकते हैं गवर्नमेंट कॉलेजेस के लिए, साथ ही साथ प्राइवेट में भी अप्लाई कर सकते हैं। और प्राइवेट में जो अदर स्टेट के स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने एमबीबीएस दूसरे स्टेट से किया है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। सो दीज आर द जनरल इंस्ट्रक्शंस गिवन इन प्रॉस्पेक्टस। ट्यूशन फीस पर एनम फॉर गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशंस फॉर पीजी डिप्लोमा कोर्सेज इज 20,000 एंड फॉर पीजी डिग्री कोर्सेज इज 30,000 पर ईयर। स्टाइपेंड एंड सिक्योरिटी अमाउंट इज 20 लाख्स फॉर सर्विस कैंडिडेट्स एंड 40 लाख्स फॉर सर्विस कैंडिडेट्स इन फॉर एडमिशन इन पोस्ट ग्रेजुएट डिप्लोमा कोर्सेज एंड 40 लाख्स फॉर पोस्ट ग्रेजुएट एडमिशन इन पोस्ट ग्रेजुएट डिग्री कोर्सेज इन तमिलनाडु स्टेट। सो दे विल हैव टू इम्प्लीमेंट एग्जीक्यूट अ बॉन्ड फॉर अ सम ऑफ 20 लाख्स एंड 40 लाख्स फॉर सर्विस कैंडिडेट्स। For non-service candidates who are coming from 50% All India quota, there is also a bond with 20 lakhs for diploma courses and 40 lakhs for graduate degree courses. And they have provided the tentative seat matrix for academic year 2022-23 in their prospectus itself. एज यू कैन सी ऑन द स्क्रीन। सो बेसिकली इन्होंने प्रॉस्पेक्टस में सीट मैट्रिक्स भी दे दी है 2022-23 काउंसलिंग के लिए। तो ये थी टोटल अपडेट्स। तमिलनाडु स्टेट से रजिस्ट्रेशन ओपन होगी आज से और 26th ऑफ अगस्त तक चलेगी। 29th ऑफ अगस्त लास्ट डेट है रिसिप्ट लेके और उसको भेजने के लिए। और ऑनलाइन एप्लीकेशन को आपको भेजना है, जो आप रजिस्ट्रेशन करेंगे और ऑनलाइन एप्लीकेशन फिल करेंगे तो उसको आपको गिवन एड्रेस पे भेजना है। तो ये थी अभी तक की तमिलनाडु स्टेट की, जो कि एक ओपन स्टेट है, उसकी अभी तक की अपडेट्स। आगे ईडब्ल्यूएस केस और एनएमसी बिल की अपडेट्स भी देख लेते हैं। ईडब्ल्यूएस कोर्ट केस की हियरिंग पेंडिंग थी और 17th ऑफ अगस्त को होने वाली थी, वो हुई नहीं एक्चुअली में। और ईडब्ल्यूएस कोर्ट केस की हियरिंग अभी 30th ऑफ अगस्त को सुप्रीम कोर्ट में की जाएगी और 30th ऑफ अगस्त मोस्टली चांसेस है कि उस पर कोई जजमेंट और वर्डिक्ट आ जाएगी और गवर्नमेंट कोई डिसीजन पे आ पाएगी कि ईडब्ल्यूएस की जो 8 लाख क्राइटेरिया, 8 लाख की बैरियर क्राइटेरिया जो है, जो बैरियर है, जो क्राइटेरिया है कि जिनकी जिनकी एनुअल इनकम 8 लाख से उससे कम है वही ईडब्ल्यूएस के लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो वो सही है कि नहीं, उस पर फाइनल वर्डिक्ट आ जानी चाहिए और उसके बाद काउंसलिंग स्टार्ट हो जाएगी। एनएमसी बिल कोर्ट केस हियरिंग जो है वो मोस्टली वर्डिक्ट जो जजमेंट थी, जो वर्डिक्ट थी, वो ऑर्डर थी, वो रिजर्व कर ली गई। मद्रास हाई कोर्ट ने रिजर्व कर दिया। बहुत सारे पॉइंट्स रखे गए प्राइवेट एंड कॉलेजेस के तरफ से कि वायलेशन ऑफ आर्टिकल 14 है, गवर्नमेंट के गाइडलाइन के अकॉर्डिंगली ही हमने फीस अपनी इम्प्लीमेंट की है और अगर 50% कम कर देते हैं तो लॉस होगी, रन नहीं कर पाएंगे कॉलेजेस। तो ये सारी बहुत सारी पॉइंट्स रखी गई और इसकी अब उसकी ही जो ऑर्डर है वो रिजर्व कर ली गई। उसकी हियरिंग मोस्टली मंडे या ट्यूसडे तक हो जानी चाहिए और अगर कोर्ट हियरिंग अगर प्राइवेट अनडीम्ड कॉलेजेस हियरिंग की जजमेंट अगर वर्डिक्ट अगर प्राइवेट अनडीम्ड कॉलेजेस के अगेंस्ट में जाती है तो हो सकता है सुप्रीम कोर्ट में भी जाए। लेकिन सुप्रीम कोर्ट में भी जाने पे भी बहुत जल्दी ही उस पर हियरिंग हो जाएगी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने भी ये क्लियर कर दिया है कि डीले नहीं करेंगे, नीट पीजी को पोस्टपोन नहीं करेंगे।
तो मोस्टली इसी मंथ एनएमसी बिल इंप्लीमेंट होगी कि नहीं, उसकी फीस की गाइडलाइंस इंप्लीमेंट होगी कि नहीं, उस पर कोई ना कोई डिसीजन आ जाएगी। चांसेस हैं कि अभी भी चांसेस हैं कि 50-50 ही मैं बोलूंगा कि कोर्ट केस एनएमसी बिल को लेके, उस एनएमसी बिल की फीस गाइडलाइंस जो है उस पे आपको इम्प्लीमेंट होने की चांसेस हो। तो एनएमसी बिल हो भी सकती है, नहीं भी हो सकती है। ये भी हो सकता है कि एनएमसी बिल इस साल नहीं इम्प्लीमेंट किया जाए और नेक्स्ट ईयर के लिए डिले कर दिया जाए। तो अभी भी 50-50 चांस है, हो भी सकता है नहीं भी हो सकता है। अब आने वाला जो जो कुछ दिन बचे हैं उसी में पता चल जाएगा। साथ ही साथ मैं एक और चीज बोलना चाहूंगा, जिनकी रैंक्स 25 से 40,000 के बीच में है, जिनकी ऑल इंडिया रैंक 25,000 से 40,000 है, उनके पास बहुत सारे ऑप्शंस हैं। ओपन स्टेट्स के ऑप्शंस हैं, आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटका, वाले भी बता चुका हूँ, जितने भी ओपन स्टेट्स हैं, पंजाब, हरियाणा, उत्तराखंड, हिमाचल प्रदेश, बिहार, वेस्ट बंगाल, तो ये तो है ही। साथ ही साथ प्राइवेट एंड डीम्ड कॉलेजेस के भी ऑप्शन है। और लेकिन जिनकी ऑल इंडिया नीट पीजी ऑल इंडिया रैंक 40,000 एंड अबव है, स्पेशली उनके लिए उनको अपनी बजट काउंसलिंग से पहले क्या बजट है डिसाइड कर लेनी बहुत ज़रूरी है। आपकी बजट किसी पर्टिकुलर ब्रांच के लिए कहाँ तक आप फीस पर एनम पे कर सकते हैं, ये क्लियर हो जाइए, क्योंकि आपके जिनकी ब्रैंक्स 40,000 एंड अबव है उनके पास ज़्यादा ऑप्शंस नहीं रहेंगी, डीम्ड की ऑप्शंस रहती हैं। और कुछ स्टेट्स में पर्टिकुलर कोटाज में चांसेस रहती हैं। तो बी वेरी क्लियर कि आपकी बजट क्या है और एक प्रॉपर काउंसलिंग स्ट्रैटेजी बनाइए। सीट डेफिनेटली इंक्रीमेंट होके आएगी, हर किसी के लिए कुछ ना कुछ चांस बनेगा, लेकिन ये एनालाइज करना बहुत ज़रूरी है कि आपके रैंक के अकॉर्डिंगली आपके पास कौन सी बेटर ऑप्शन है, डीम्ड की बेटर ऑप्शन है या प्राइवेट कॉलेजेस की बेटर ऑप्शन है और या गवर्नमेंट कॉलेजेस की बेटर ऑप्शन है, कौन सी ब्रांच आपको चाहिए। तो इन सारी चीज़ों को लेके काउंसलिंग स्ट्रैटेजी प्रॉपर बना लीजिए, क्योंकि अब ज़्यादा समय बचा नहीं है काउंसलिंग के लिए और टेंटेटिव डेट 1 सितंबर है, तो मोस्टली 1 सितंबर से ही स्टार्ट होगा। तो इस वीडियो में दोस्तों इतनी ही अपडेट्स, अगले वीडियो में कुछ और न्यू अपडेट्स के साथ हाजिर होंगे। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव, हेल्पफुल और अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन, बेल नोटिफिकेशन पर जरूर क्लिक करें। और फर्दर किसी तरीके की इन्फॉर्मेशन, अपडेट, हेल्प, काउंसलिंग गाइडेंस, पेड काउंसलिंग गाइडेंस के लिए स्क्रीन पर दिख रहे नंबर्स पे या डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर्स पे जरूर कॉल करें, व्हाट्सएप करें, टेलीग्राम करें, टेलीग्राम चैनल है हमारा, टेलीग्राम पे आप अपनी क्वेरीज पोस्ट कर सकते हैं, आप हमसे क्वेश्चन या इंक्वायरी कुछ भी कर सकते हैं। तो इस वीडियो में दोस्तों इतनी अपडेट्स, अगले वीडियो में कुछ और न्यू अपडेट्स के साथ हाजिर होंगे। थैंक यू।